بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. जी अब आवाज़ सही आ रही है। अल्हम्दुलिल्लाह। चलो अब मैं उठ नहीं सकूंगा बोर्ड के लिए, बांध आ गया। ठीक है, तो कितने मखारिज हमने पढ़ लिए थे? जी 12 मखारिज, और लास्ट मखरज 12वां जो था वो कौन सा था? तादालता का था। इनका क्या नाम है इन तीन हरूफ का? इन तीन हरूफों का नाम क्या है? तादालता। जी जी हरूफ नतईया। जी इसका मखरज कौन बताएगा? जुबान की नोक जिसको रसुल लिसान कहते हैं, और सनाया अलिया की जड़, जब दोनों आपस में मिले तो दाल आजान। तो इसको नतुईया, सवाल है कि इसको नतुईया क्यों कहते हैं? बताया था मैंने आपको कि ये हमारे सामने दो दांत हैं, सनाया, इसके बीच में एक छोटा सा सुराख है ऊपर की तरफ मसोड़ों के करीब, उस जगह को नतु कहते हैं, और ये जबान जाके वहाँ लगती है तो इसलिए इसको हरूफ़ नतईया कहते हैं। हरूफ़ नतईया इसको इसलिए कहते हैं कि ज़बान जाके नतअ में लगता है, और जगह जो छोटा सुराख है दो दांतों के दरमियान ऊपर मसूड़ों के करीब, उसको नतअ कहते हैं, और ये वहाँ से अदा हो रहा है इसलिए इसको हरूफ़ नतईया कहते हैं। समझ आ गया यहाँ तक? अभी तो अजान भी हो गई, पिछला रिवाइज करते हैं थोड़ा सा। जी 11वां मखरज किसका था? 11वां मखरज जी रा का था। नून और रा में क्या फर्क है? मखरज नून और रा के मखरज में क्या फर्क है? जी आपका नाम? नबील। जी नबील बता सकते हैं? जी ये देखो, एक जवाब ये भी आ गया कि थोड़ा सा फर्क है। अब वो थोड़ा सा फर्क बताएं। जबान का किनारा नून में दांत के मसोड़ों से लगता है, और रा में मसोड़ों से नहीं लगता। वो जो फर्क है वो बताओ, जो मेन पॉइंट जो मैंने आपको बताया था। नमाज के बाद देखेंगे, अगर टाइम हो तो आ जाऊंगा, अगर टाइम पूरा हो गया तो फिर नहीं आऊंगा। जी ये फर्क है पुश्त जुबान, रा में पुश्त जुबान है, पीछे से वो धक्का सा लगता है। ठीक है, तो रा में पुश्त जुबान है, और नून में पुश्त जुबान नहीं है। यहाँ पर हमारे नमाज का टाइम हो रहा है तो फिलहाल के लिए वक्फा, और नमाज के बाद अगर टाइम मिला तो इंशाल्लाह फिर मिलेंगे।
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين أما بعد. جی تو نماز سے پہلے ہم مخارج ریوائز کر رہے تھے. آپ لوگ ریڈی ہو گئے؟ نماز پڑھ لی اور یہ بھی پتا ہے کہ آواز آ رہی ہے ابھی؟ جی آپ آن لائن کلاس لے رہے تھے؟ جی پڑھیے پہلے. تو مخرج نمبر 11 اور 10واں مخرج, را اور نون کا مخرج, دونوں میں کیا فرق ہے؟ را میں پشت زبان ہے اور نون میں پشت زبان نہیں ہے. پشت زبان آپ نے سمجھ لیا کہ کس کو کہتے ہیں. اب لام اور نون میں کیا فرق ہے؟ 9 نمبر مخرج اور 10, لام اور نون ان دونوں میں کیا فرق ہے؟ جی ایک بار سارے مخارج ریپیٹ کرو. جی آپ لوگ کیا کہتے ہیں؟ مخارج ریپیٹ کرو دوبارہ یا جب ختم ہو جائے اگلی کلاس میں پھر؟ جی لام اور نون میں کیا فرق ہے؟ جی یہ پڑھا دیا تھا. اور یہ تو میں صرف پچھلی کلاس کا ریوائز کر رہا ہوں, اور ادھر کمنٹ آ رہے کہ شروع سے ریوائز کریں. ایک دفعہ شروع سے سن لیں بس. مخارج مخرج کی جمع ہے, اور مخرج کہتے ہیں نکلنے کی جگہ کو. ٹھیک ہے, تو جہاں سے حرف نکل رہا ہے, منہ کے کس حصے سے نکل رہا ہے یا ادا ہو رہا ہے, وہ جگہ اس حرف کی مخرج ہو. ٹھیک ہے, تو وہ پانچ جگہیں ہیں جن کو عربی میں اصولی مخارج کہتے ہیں. ان پانچ جگہوں کو, پہلا جو فدہن ہے, منہ کا جو خالی حصہ ہے, ایک ہمارا جبڑا یوں ہے ایک یوں ہے, یہ جو خالی جو کیویٹی ہے اس کو جو فدہن کہتے ہیں. دوسرا یہ حلق ہے, اس سے کچھ حروف ادا ہوں گے. تیسرا ہماری یہ زبان ہے, اس سے ادا ہوں گے. اور چوتھا یہ ہمارے دو ہونٹ ہیں, اس کو شفتان کہتے ہیں. اور پانچواں خیشوم, ناک کا جو بانسا ہے, اس میں غنہ, یہاں سے غنہ ادا ہوگا. تو پھر پہلا مخرج ہم نے کہا تھا کہ جو فدہن ہے اور اس سے تین حروف ادا ہوتے ہیں, الف واو اور یا, الف مدہ واو مدہ یا مدہ. ٹھیک ہے, ان کے تین نام تھے, حروف جوفیہ کیونکہ جو فدہن سے ادا ہو رہے ہیں, حروف مدہ اس لیے کہ اس میں ایک الف کے مقدار تک مد ہوتا ہے, اور حروف ہوائیہ کیونکہ اس کا اختتام ہوا میں ہوتا ہے. جیسا کہ جا مارکر نہیں ہے یہاں پہ, ٹھیک ہے لے. پھر دوسرا مخرج اقصائے حلق کا تھا, حلق کا نچلا حصہ, وہاں سے دو حروف ادا ہو رہے ہیں, حمزہ اور ہا. اس کے بعد وسط حلق, حلق کا درمیانی حصہ, وہاں سے بھی دو حروف ادا ہو رہے, عین اور حا. تجوید کا ایگزام, امتحان پچھلے سال تو نہیں ہوا تھا تجوید کا, پچھلے سال جو تجوید کا امتحان نہیں ہوا تھا, اس سال پتہ نہیں ہے مجھے, پوچھ لوں گا میں. اگر امتحان ہو تو پھر پیپر بنے گا, اور جو چیزیں آپ نے پڑھی ہے اسی میں سے بنے گا, وہ سارا سلیبس آپ کے پاس ہے, آپ نے پڑھا ہوا. ٹھیک ہے, اور اگر امتحان نہیں ہے تو پھر آپ تجوید سے جان چھوڑیں. ٹھیک ہے, تو
ये अलिफ मद्दा है, अलिफ खाली हो उससे पहले जबर हो तो अलिफ मद्दा। तो इसलिए हमने कहा इसको अरूफ हवाइया भी कहते हैं। क्यों? क्योंकि इसका इख्तिताम हवा में होता है, जा हवा में इख्तिताम हो गया। इसी तरह या मद्दा, ये या मद्दा, या साकिना हो उससे पहले जेर हो, ठीक है, तो इसका भी इख्तिताम हवा में होता है, बी। ठीक है, इसी तरह अगर वाव लगा ले, ये वाव मद्दा है, बू हवा में इख्तिताम होता है, इसलिए इसको हरूफ हवाइया कहते हैं। फिर दूसरा मखरज अक्साए हलक, हलक का निचला हिस्सा, उससे दो हरूफ अदा होते हैं, हमजा और हा। ठीक है, उसके बाद वस्त हलक है, हलक का दरमियानी हिस्सा, उससे भी दो हरूफ अदा होते हैं, आयन और हा। आयन बगैर नुक्ते वाला, ये हा बगैर नुक्ते वाला और ये आयन। फिर उसके बाद अदनाए हलक, हलक का ऊपर हिस्सा जो मुंह के करीब है, वहां से भी दो हरूफ अदा होते हैं, ये बगैर नुक्ते के और वो नुक्ते वाले, खा और गैन। इन छह हरूफ को हमजा हा और आयन हा और गैन खा, इनको हरूफ हल्की कहते हैं क्योंकि ये हलक से अदा हो रहा है। उनको हरूफ हवाइया भी क्योंकि हवा में इख्तिताम है, और हरूफ जौफिया भी क्योंकि जौफिदान से अदा हो रहा है, और हरूफ मद्दा भी क्योंकि इसमें एक अलिफ की मिकदार मद हो। और इसका नाम क्या है? हरूफ हल्की, ठीक है, क्योंकि हलक से अदा हो रहा है। उसके बाद काफ का मखरज था जुबान, जुबान की जड़ जब ऊपर तालू से लगे, जो एक कौवा लटक रहा है ना, जुबान तालू में एक लटक रहा है गोश्त का, वहां जो जुबान का जड़ है वो उससे लगे कौवे से, तो काफ अदा होता है, जी काफ। और काफ के मखरज से थोड़ा आगे मुंह की तरफ जब जुबान की जड़ ऊपर तालू से लगे तो कैफ अदा होता है, काफ बिल्कुल इन काफ और कैफ थोड़ा मुंह की तरफ, ठीक है। तो इन दोनों को लहातिया कहते हैं, हरूफी लहातिया, वो जो टुकड़ा लटक रहा है ना उसको अरबी में लहात कहते हैं, जी। तो ये उसके करीब से अदा हो रहे हैं, इसलिए इन दोनों को हरूफ लहातिया कहते हैं। इन दोनों को क्या कहते हैं? हरूफ लहातिया। इदगाम तक हम पहुंचे नहीं है, जब पहुंचेंगे इंशाल्लाह फिर आपको पता चलेगा, फिर इजहार, इदगाम, इकलाब, इख्फा, ठीक है, ये चीजें नून के कायदे में आते हैं। नून का कायदा जब हम शुरू करेंगे तो फिर वहां इंशाल्लाह। उसके बाद वस्त लिसान, जुबान का जो दरमियानी हिस्सा ये वाला, ये जब ऊपर तालू से लगे तो जीम शीन और या, तीन हरूफ अदा होते हैं, जीम शीन या, जीम शीन और या। यहां पर ये याए मद्दा है, ठीक है, साकिना, यहां पर या मुतहर्रिका, यहां पर कोई जबर जेर पेश होगी, यहां हरकत नहीं होगी, ठीक। तो जब वस्त लिसान यानी जुबान का दरमियाने हिस्सा ऊपर तालू से लगे तो जीम शीन या तीन हरूफ अदा होंगे। उसके बाद वाद का मखरज है, वाद का मखरज हाफत लिसान। हाफा क्या है? जुबान का ये साइड, ये वाला साइड या ये वाला किनारा, मैं आपको दिखाता हूँ, चलो यहां से लेकर एंड तक तजवीद में ये दिखाना पड़ता है, ठीक है, वरना समझ नहीं आता। तो इसको हाफत लिसान कहते हैं, हाफा उर्दू में जुबान की करवट कहते हैं, साइड कहते हैं आप, ठीक है। तो ये पूरी साइड जो है या हाफत लिसान ऊपर दाढ़े से लगे तो वहां से वाद अदा होगा, वाद, ठीक है। इसको दाल की तरह नहीं पढ़ना, द्वाद, इसको जा की तरह नहीं पढ़ना, ज्वाद। इन दोनों की जो दरमियानी कैफियत है वो वाद है, वाद। चाहे ये एक साइड आप लगा ले राइट ऊपर या लेफ्ट साइड ऊपर लगा ले या दोनों एक साथ लगा ले, इसके लिए प्रैक्टिस की जरूरत है, ठीक है। उसके बाद लाम का मखरज था तरफुल लिसान। तरफुल लिसान किसको कहते हैं? यहां से लेकर यहां तक, ठीक है, आगे माइक, ठीक है। तो किनारा जो हाफा था वो तो एंड तक था,
लेकिन ये तरफ जो है ये यहां से यहां तक जो अनियाब दांत मैंने बताया था वहां तक, तो तरफ लिसान और कुछ हिस्से हाफा जब सनाया रुबाई अनियाब जवाहिक दाड़ों से लगे, उनकी जड़ों से लगे तो लाम अदा होगा, ठीक है लाम। और फिर नून का मखरज है, नून और लाम में बस थोड़ा सा फर्क है। लाम में हमने ज़वाहिक दांत भी बताया और कुछ हिस्सा हाफा बताया, कुछ हिस्सा हाफा, ये दोनों काट दो नून में, ठीक है। यानी वहां पे तरफुल लिसान भी था, तरफुल लिसान और सनाया रुबाई अनियाब और ज़वाहिक भी। तो आप ये हाफा कुछ हिस्सा हाफा का काट दें और ज़वाहिक काट दें, क्या बना? जब तरफुल लिसान सनाया रुबाई अनियाब की जड़ों से लगे तो नून अदा होगा, ठीक है। जब तरफुल लिसान तनाया रुबाई अनियाब की जड़ों से लगे तो नून अदा होगा। उसके बाद रा का मखरज था, रा का मखरज, अच्छा शजरुल लिसान को शजरुल लिसान क्यों कहते हैं? वस्त तो लिसान भी इसको कहते हैं और शजरुल लिसान भी कहते हैं। शजर का मतलब भी दरमियान है। शजर दरख्त को असल में कहते हैं, ठीक है। दरख्त में आप देख लें जो तना ऊपर चढ़ता है बिल्कुल बीच में चढ़ता है और उसकी जो शाखें ब्रांचेस होती है वो फिर यूं यूं जाती है, ठीक है। तो उससे लिया हुआ है ये, दरमियान से माना उसका है दरमियान। चाहे आप वस्तुल लिसान कह दें या शजरुल लिसान कह दें या जबान का दरमियानी हिस्सा कह लें, मतलब सबका एक ही है, ठीक है। तो इसलिए इसको हरूफ शजरिया कहते हैं, क्योंकि ये शजरुल लिसान से अदा हो रहे हैं, ठीक है। कहां पर थे? नून। अच्छा फिर नून और रा में क्या फर्क है? जी बाकी सारी चीजें नून और रा में सेम है, ये सारी चीजें सेम है। नून में पुश्त जुबान नहीं है और रा में पुश्त जुबान है। पुश्त जुबान, पुश्त जुबान का क्या मतलब है? रा में थोड़ा सा जुबान जो है ना झटका देगा, जोर लगाएगा, ये पुश्त जुबान है। पीछे से थोड़ा सा धक्का, ये पुश्त जुबान है, ठीक है। नून में ये नहीं होता, नून और डायरेक्ट रा के लिए थोड़ी सी जोर की जरूरत है, सपोर्ट की जरूरत है, तो इस सपोर्ट को क्या कहते हैं? पुश्त जुबान, ठीक है। नून और रा में पुश्त जुबान का फर्क हुआ, नून और लाम में हाफा और ज़वाहिक, ये फर्क होगा, ठीक है। तो इन तीनों को हरूफ तरफिया कहते हैं क्योंकि तरफुल लिसान से अदा होते हैं। और इससे पहले जो जीम शीन याद थे उसको हरूफ शजरिया कहते हैं, इसलिए कि शजरुल लिसान से अदा हो रहे हैं। और फिर मखरज नंबर 11 त्वा दाल ता का हमने पढ़ा था। तो रसुल लिसान या जबान की नोक बिल्कुल सामने, ये जबान की नोक सामने जो दो दांत है, रेबेट के दांत आपने देखे होंगे बिल्कुल उसी तरह सामने, ठीक है। वो सनाया उसको कहते हैं, ठीक है। तो वो जो दांत है उसका ये वाला हिस्सा जो नीचे है, इसका ये सिरा है, इसका जड़ नीचे ऊपर की तरफ है, ठीक है, जो जो मसोड़ों से लगता है। तो जुबान का, जुबान की जो नोक है, सिरा है, वो सनाया के मसोड़ों से लगे ऊपर, तो वहां से क्या अदा होगा? त्वा दाल ता, ये तीन हरूफ अदा होंगे, त्वा दाल और ता, ठीक है। और इन तीनों का नाम क्या है? हरूफ नितईया, हरूफ नितईया। क्यों? क्योंकि ये जो दांतों के बीच में कुछ फासला है, वो छोटा सा सुराख है, तो उसको नित कहते हैं अरबी में, और ये वहां से अदा हो रहा है, इसलिए इसको हरूफ नितईया कहते हैं। जी नया मखरज आज पढ़ना है कि नहीं? दो मिनट बाकी है। जिस सारे हम पहले पढ़ा चुके हैं, ठीक है, तो इसलिए हमने जल्दी जल्दी पढ़ा। जी अच्छा, आगे नहीं पढ़ना है, ठीक है।
तो फिर क्या करना है? पढ़ना है। अच्छा, मैं तो उठ नहीं सकता, मैं बांधा हुआ इधर आपको। मैं जो है ना नाम या इसको मैं हटा देता हूँ, नाम लिख लेता हूँ, फिर आपको बता देता हूँ कि ये नाम है। ठीक तो वो के कौन से अलिफ आ या ये सारे बनता है? ठीक है, नंबर दो रूप है हल्दी, हमजा आ आइन खा आइन आ ये रूप है हल्दी। नंबर तीन रूप नहाती और का इसी तरह दूसरे चलेगी तीन छह रुपया वो एक ये हाथ आती है तो आप यहां पर निशान चला रहे हैं आपके हाथ नाम और जाएंगे और जी। हरूफ जौफिया, इसका दूसरा नाम हरूफ हवाईया, तीसरा नाम हरूफ मद्दा, अलिफ वाव या, अलिफ भी मद्दा हो, वाव भी मद्दा हो, या भी मद्दा हो, ठीक है। और ये सारे साकिन होने चाहिए, ठीक है। या का यहाँ पर भी आ रहा है ना, ठीक है। पिछले क्लास में आपको फर्क बता दिया था, यहाँ पर ये वाले या जो है ना, ये मुतहर्रिका होगी, जबर जेर पेश होगी इस पर। रूफ हल्की, हमजा हा आइन हा गैन खा, ठीक है। रूफ लहातिया, कौफ और काफ। रूफ शजरिया, जीम शीन और या। हर्फ हाफिया, ज़ाद एक है, ठीक है। और हरूफ तरफिया, लाम नून रा। इसी तरह हरूफ नतईया, त्वा दाल ता। इन सब का आप प्रैक्टिस भी करें, मखरज कौन सा है और फिर कैसे अदा करना है, और याद भी रखें। आवाज नहीं आ रही? आज कुछ भी समझ नहीं आया इन लोगों को, आवाज कट रही है। चलो, कुछ पढ़ाया भी नहीं है हमने, हमने तो पिछला रिवाइज किया। सलाम वालेकुम। नहीं बोला जी।